નમસ્તે વિદ્યાર્થી મિત્રો આજે આપણે અહીંયા જોઈશું દ્વિતીય સત્રાંત પરીક્ષા બે હજાર તેવીસ ચોવીસનો પ્રશ્ન પેપર છે ધોરણ છ વિષય છે હિન્દી તારીખ છે સોળ ચાર બે હજાર ચોવીસના રૂટ લેવાયેલ છે કુલ ગુણ છે એસી વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીંયા હિન્દીના પેપરનું સોલ્યુશન આપણે પૂરેપૂરું જોઈશું જે વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ પર પહેલીવાર વિડિયો જોઈ રહ્યા હોય તે વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી ચેનલને સસ્કાઈ કરવાનું ભૂલતા नहीं तो हमे आपने जोईस प्रश्न एक अ निम्नलिखित पंक्तियों के भावार्थ अपने शब्दों में लिखिए दूर अज्ञान के हो अंधेरे तू हमें ज्ञान की रोशनी दो हर बुराई से बचते रहे हम जितनी भी दे भली जिंदगी दे बैर होना किसी का किसी से भावना मन में बदले की होना तो उसका भावार्थ हम देखेंगे दूसरा है चले समय के साथ तभी तो दुनिया में यश पाएंगे यश इस वसुधा पर स्वर्ण सवेरा निज प्रयास से लाएंगे फिर करनी शुरुआत सभी को मानवता के घान की उसका भावार्थ है तीन नंबर पर है हर तरफ झुल्म है बेबसी है सहमा सहमा सा हर आदमी है पाप का बोझ बढ़ता ही जाए जाने कैसे ये धरती थमी है बोझ ममता से तू ये उदा ले तेरी रचना का ही अंत होना इसका भावार्थ है इस तरह प्रश्न एक नो ब प्रश्न के उत्तर लिखिए एक हमारे मन में कैसी भावना नहीं होनी चाहिए तो उसका जवाब आएगा इस तरह हमारे मन में किसी से बदला लेने की भावना नहीं होनी चाहिए दूसरा है हमें कैसे रास्ते पर चलना चाहिए हमें नेकी यानी कि अच्छाई के रास्ते पर चलना चाहिए तीसरा प्रश्न है तुम्हें विज्ञान का कौन सा आविष्कार सबसे अच्छा लगता है तो हमें टेलीविजन का आविष्कार सबसे अच्छा लगता है उसके बाद देखेंगे प्रश्न दूसरा अविभाग है सही वाक्यांश चुनकर वाक्य पूर्ण कीजिए पहला है सुविधाओं का शुरू सिलसिला अब विकल्प में से चुनकर हमें सही वाक्य लिखना है यहाँ पे तो सुविधाओं का शुरू सिलसिला विलासिता की खुशबू है यानी कि क आएगा इसमें दूसरा खलीफा एक दिन अपना बेश बदल कर कहा गया शहर खेतों में या गांव में घूमने गया तो आएगा उसमें शहर में घूम रहे थे प्रश्न दूसरा है उसका ब विभाग है प्रश्नों के उत्तर संक्षिप्त में लिखिए एक बापू धन क्यों इकट्ठा कर रहे थे इसका उत्तर ए रहा दूसरा तेलियों ने कैसे सच्चा निर्णय किया प्रश्न दूसरा का विभाग प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहला प्रश्न है कंप्यूटर और इंटरनेट से हमें क्या लाभ हुए हैं तो जवाब देखिए दूसरा वाजिद को कैसे पता चला कि बर्तन में मोहरे है तीसरा आपको किसका स्वभाव अच्छा लगता है क्यों तो उसका उत्तर है हमें हसन का स्वभाव अच्छा लगा क्योंकि उसने बड़ी सूझबूझ से अली ख्वाजा और वाजिद के झगड़े का न्याय किया था प्रश्न तीसरा उसमें निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग करके लिखिए पहला है पैरों तले बमीन नहीं जमीन खिसक जाना तो पैरों तले की जमीन खिसक जाना का अर्थ होता है आघात लगना वाक्य है जब यात्री को मालूम हुआ कि जेब से बटुआ गायब हुआ है तो उसके पैरों तले की जमीन खिसक गई दूसरा सिर खुजलाना उसका मुहावरे का अर्थ है सिर खुजलाना समझ न पाना कि क्या किया जाए वाक्य है प्रश्न सुनकर लड़का सिर खुजलाने लगा तीसरा है रोब बमाना तो यहाँ बमाना की जगह पर झाड़ना आएगा प्रिंटिंग मिस्टेक है रोब जाड़ना तो उसका मुहावरे का अर्थ है रोब जाड़ना प्रभाव दिखाना वाक्य है उस गरीब आदमी पर क्यों रोब जाड़ रहे हो उसके बाद है नाक में दम करना तो उसका मुहावरे का अर्थ है नाक में दम करना यानी कि बहुत परेशान करना वाक्य है वहां बंदरों ने लोगों की नाक में दम कर दिया था उसके बाद हम देखेंगे प्रश्न चार दिए गए चित्र के आधार पर आठ से दस वाक्य लिखिए तो यहाँ पे हमको चित्र देखकर आठ से दस वाक्य लिखने हैं तो इस तरह से हमने वाक्य बनाए हैं आप देख सकते हैं यह बगीचे का चित्र है बगीचे में चार व्यक्ति दिखाई दे रहे हैं। चित्र में तीन पेड़ नजर आ रहे हैं। चित्र में पहाड़ियां दिखाई दे रही है बगीचे में छोटे छोटे पौधे नजर आ रहे हैं। एक लड़का पौधों को पानी दे रहा है एक लड़की पौधा रोपण कर रही है एक लड़की अपने सिर पर फूल के पौधे लेकर आ रही है बड़ी लड़की कुछ कह रही है ऐसा लगता है कि सभी मिलकर अच्छा काम कर रहे हैं उसके बाद है प्रश्न पांच चित्र के आधार पर कहानी लिखिए तो यहाँ चित्र दिया गया है चिटी और कबूतर का तो उसकी कहानी यहाँ पे लिखनी है चित्र को देख के तो कहानी ऐसे आएगी प्रश्न दिए गए परिच्छेद को मातृभाषा में अनुवाद करके लिखिए तो यहाँ परिच्छेद जो दिया गया है उसका मातृभाषा में अनुवाद करके लिखना है तो अनुवाद इस तरह से हम लिखेंगे दुनिया बहादुर લોકો માટે છે કાયર હંમેશા બેસીને વિચારે છે અને સપના જુએ છે પરંતુ બહાદુર જીતે છે કિંમત વગર ક્ષમતા નકામી છે આળસુ લોકો માત્ર મનના લાડુ જ ખાય છે પરંતુ જેઓ સખત મહેનત કરે છે તેઓ સફળતા પ્રાપ્ત કરે છે कायर डरना मारे बहादुर भराई जाय छे उसके बाद हम देखेंगे प्रश्न सात निम्नलिखित शब्दों का लिंग परिवर्तन करके वाक्य में प्रयोग कीजिए तो यहाँ जो शब्द दिए गए हैं उसका लिंग परिवर्तन करना है और उसके बाद वाक्य में प्रयोग करना है तो पहला है अध्यापक अध्यापक तो उसका लिंग परिवर्तन हो होगा अध्यापिका अध्यापिका पढ़ रही है उसका वाक्य प्रयोग किया है दूसरा है लेखिका तो उसका लिंग परिवर्तन होगा लेखक लेखक कहानी लिख रहा है तीसरा है लड़का तो उसका लिंग परिवर्तन होगा लड़की लड़की खेल रही है दादा तो उसका लिंग परिवर्तन दादी दादी यात्रा पर गई है मालकिन तो मालिक होगा मेरे मालिक का स्वभाव बहुत अच्छा है छ नंबर पर है शाम तो उसका सामपिन होगा खेत में सांपिन को देखा था तो यहाँ प्रश्न सात के लिंक परिवर्तन करके वाक्य प्रयोग हमने देखे उसके बाद है प्रश्न आठ प्रश्न आठ अविभाग में प्रश्नों के उत्तर संक्षिप्त में लिखिए प्रश्न एक है पुराने जमाने में पत्र व्यवहार कैसे किया जाता था तो उसका उत्तर इस तरह हम लिखेंगे पुराने जमाने में पत्र व्यवहार कबूतर जैसे पक्षियों और ढोल नगाड़े बजा कर किया जाता था दूसरा प्रश्न है पुस्तक हमारे मित्र में पत्र किस विषय के बारे में लिखा गया है तो पुस्तक हमारी मित्र में पुस्तक हमारी मित्र में पत्र किताबों का महत्व के बारे में लिखा गया है उसके बाद है पुस्तक के मन के लिए कैसा कार्य करती है पुस्तक के मन के लिए साबुन का कार्य करती है चार नंबर पर है किताबों से हमें क्या मिलता है तो उसका उत्तर है किताबों से हमें ज्ञान मिलता है उसके बाद है छुट्टी के लिए आप किसको पत्र लिखेंगे छुट्टी के लिए मैं प्रधान अध्यापक को पत्र लिखूंगा ब विभाग है प्रश्न आठ का प्रश्नों के उत्तर लिखिए एक पत्र में पता किस ओर लिखा जाता है पत्र में पता बाई ओर लिखा जाता है दूसरा प्रश्न गांधी जी ने किताबों के बारे में क्या कहा है गांधी जी ने किताबों के बारे में कहा था कि पुस्तकें मन के लिए साबुन का कार्य करती है मन में जो अज्ञान है अंधकार है उसे मिटा कर ज्ञान का संचार करती है तीसरा प्रश्न गांव में पत्र देने का काम कौन करता है तो घाव में पत्र देने का काम डाकिया करता है जन्मदिन जैसे शुभ अवसर पर भेंट में क्या देना चाहिए जन्मदिन जैसे शुभ अवसर पर भेंट में किताबें देनी चाहिए प्रश्न नौ निम्नलिखित वाक्यों में उचित स्थान पर विराम चिन्ह लगा कर वाक्य फिर से लिखे तो विराम चिन्ह लगाकर वाक्य फिर से लिखना है यहां पे, तो, यहां पे मैंने लगाए है। तो आप लोग देख सकते हैं एक में ठीक है माँ वो अवतरण चिन्ह में आएगा उसके बाद अल्प विराम आएगा नेपोलियन ने हंसते हुए कहा उसके बाद पूर्ण विराम आएगा दूसरा इन तीन सिक्को से क्या होगा उसके बाद प्रश्न चिन्ह आएगा तीसरा नन ही बहन बहन के बाद आएगा हमारे कारण ही तो इसकी हानि हुई है वो पूरा वाक्य अवतरण चिन्ह में आएगा चार सच है उसके बाद अल्प आएगा देश प्रेम से बढ़कर कुछ नहीं उसके बाद पूर्ण विराम आएगा तो इस तरह से विराम चिन्ह लगा लगा के फिर से लिखने है वाक्य को उसके बाद देखेंगे प्रश्न दस निम्नलिखित कहावतों का अर्थ स्पष्ट कीजिए कहावत कहावतें है उसका अर्थ हमको लिखना है पहला है जैसी करनी वैसी भरनी जैसी करनी वैसी भरनी का अर्थ होगा कहावत का कार्य के अनुसार परिणाम मिलता है दूसरा अर्थ ऐसा भी लिख सकते हैं जैसा काम करोगे वैसा परिणाम निकलेगा और तीसरा भी हम लिख सकते हैं उसका अर्थ कर्मानुसार फल भोगना पड़ता है उसके बाद दूसरी कहावत है अकल बड़ी या भैस तो उसका अर्थ है शारीरिक शक्ति से बुद्धि श्रेष्ठ है तीसरे नंबर पर है जो गरजते हैं सो बरसते नहीं तो कहावत का, का अर्थ है जो डिंग मारते हैं वे काम नहीं करते चार नंबर पर है उल्टा चोर कोटवाल को डांटे उसका कहावत का अर्थ है अपराधी द्वारा निर्दोष को धमकाना पांच नंबर पर है कंगाली में आटा घिला उसका कहावत का अर्थ है मुसीबत में और मुसीबत आना तो इस तरह कहावत के अर्थ हमने देखे फिर से एक बार दिखा देती हूँ जैसी करनी वैसी भरनी का अर्थ अकल बड़ी या जो गरज से है वो बरसते नहीं उल्टा चोर कोटवाल को डांटे और कंगाली में आटा गीला उसके बाद है प्रश्न ग्यारह निम्नलिखित विषय पर निबंध लिखिए तो यहाँ तीन विषय दिए गए हैं मेरा देश भारत दूसरा मेरा प्रिय नेता तीसरा मेरा प्रिय त्योहार तो हम यहाँ पे देखेंगे मेरे प्रिय नेता मेरा प्रिय त्योहार प्रश्न बार दिए गए विषय पर अपने मित्र को पत्र लिखिए किताबों का महत्व अपने मित्र को पत्र लिखना है और पत्र में किताबों का महत्व का वर्णन करना है तो पत्र इस तरह से लिखा है देखिए विद्यार्थी मित्रों प्रश्न एक से प्रश्न बारह तक मैंने प्रश्नों का सॉल्यूशन आपको दिखाया जो मेरा वीडियो आपको अच्छा लगता हो मेरा वीडियो से आपको समझ आता हो तो मेरे वीडियो को लाइक करना शेयर करना और सब्सक्राइब चैनल को करना आपके दोस्तों को